सुरवानपुर के शांत गांव में हरी पहाड़ियों और सुनहरे खेतों के बीच मीरा नाम की एक युवा लड़की रहती थी। वह अपनी सुंदरता, लंबे काले बालों, जंगल के तालाब जैसी आंखों और तूफान को शांत करने वाली मुस्कान के लिए जानी जाती थी। लेकिन उसके चेहरे से भी अधिक सुंदर था उसका स्वभाव, दयालु, जिज्ञासु और सपनों से भरा हुआ। मीरा अपनी दादी के साथ गांव के किनारे एक फूस की झोपड़ी में रहती थी। हर सुबह वह ओस से भीगे खेतों में नंगे पांव चलकर फूल इकट्ठा करती। उसकी हंसी पेड़ों के बीच संगीत की तरह गूंजती। वह मालाएं बनाकर गांव के चौक में बेचती, जहां उसकी मधुर आवाज और खुशमिजाज स्वभाव ने उसे ग्रामीणों का चहेता बना दिया। लेकिन मीरा केवल खुले आसमान के नीचे सपने देखने से संतुष्ट नहीं थी। उसे कहानियां, पुरानी कथाएं, फुसफुसाती किंवदंतियां और हवा में छिपी कविताएं पसंद थीं। वह अक्सर प्राचीन बरगद के पेड़ के पास बैठकर यात्रियों को सुनती। उसकी आंखें आश्चर्य से चौड़ी हो जातीं। एक दिन गांव में एक बूढ़ा कथावाचक आया, जिसकी दाढ़ी चांदनी की तरह चांदी के रंग की थी। उन्होंने मीरा की उत्सुकता देखी और कहा, ऐसी रोशनी वाली लड़की को कभी मंद नहीं पड़ने देना चाहिए। प्रेरित होकर मीरा ने लिखना शुरू किया। पुराने कोयले और कपड़े के टुकड़ों से उसने गाने और कहानियां लिखीं, गाती नदियों और सुनते तारों की। जल्द ही शाम को बच्चे उसकी कहानियां सुनने के लिए इकट्ठा होने लगे और बुजुर्ग मुस्कुराए, क्योंकि उसके शब्दों ने उनकी जवानी को फिर से जीवंत कर दिया। फिर एक वसंत की शाम एक शहरी विद्वान गांव के रास्ते भटककर सरवेनपुर पहुंचा। उसने बरगद के नीचे मीरा को कहानी सुनाते सुना और वह मंत्रमुग्ध हो गया, न सिर्फ शब्दों से बल्कि उसकी आंखों की गहराई से। उसने कहा, इन कहानियों को गांव से बाहर भी सुनाना चाहिए। दुनिया को तुम्हारी आवाज की जरूरत है। मीरा हिचकिचाई। वह अपने गांव, दादी और ग्रामीण जीवन की लय से प्यार करती थी, लेकिन उसके दिल में कुछ हलचल हुई। उस रात उसने तारों को देखकर फुसफुसाया, अगर यह होना है तो मुझे राह दिखाओ। अगले दिन उसे लकड़ी के संदूक में अपने दिवंगत दादा का एक पुराना पत्र मिला। इसमें लिखा था, सपना देखना उड़ना है, पर सपना बांटना हजारों पंख जगाना है। दादी और गांव के आशीर्वाद से मीरा ने शहर की ओर प्रस्थान किया। वहां वो लिखती रही, कहानियां अब भी चमेली सी महकती, गेहूं में हवा सी बहती। सरवणपुर को न भूली, हर मौसम किताबें और हंसी लेकर लौटती। मीरा का नाम फैला, पर दिल में वही थी जो खेतों में नंगे पांव दौड़ती, फूल और सपने बटोरती।